हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल कैंडिस हेल्थ में। पिछली बार की तरह आज मैं आपको एक नए घरेलू नुस्खे के बारे में बताऊंगी कि काली खांसी को जड़ से कैसे ख़त्म करेंगे। माना जाता है कि काली खांसी बच्चों की बीमारी है, लेकिन ऐसा नहीं है। यह रोग बड़ों को भी हो जाता है। यह एक खतरनाक बीमारी है क्योंकि यह संक्रामक होती है। यदि जाने इस बीमारी के व्यापार हवा के जरिए एक इंसान को दूसरे तक पहुंचते हैं। यह खांसी रात और दिन में बढ़ जाती है और कई बार खांसते खांसते दम फूलने लगता है और आंखें लाल हो जाती हैं। कुछ लोग इस खांसी को कुकुंकर खांसी भी कहते हैं। ज़्यादातर 5 से 15 साल के बच्चों को होती है। काली खांसी के लक्षण। काली खांसी के रोगी लगातार जोर से खांसी आती है। खांसते खांसते रोगी को कई बार उल्टी भी होने लगती है और सीने में तेज जलन महसूस होने लगती है। थोड़ी थोड़ी देर बाद खांसी आती रहती है, इसलिए रोगी का हाल बुरा हो जाता है। फेफड़े का संक्रमण, अस्थमा आदि बीमारियां इसके कारण होती हैं। आइए जानते हैं इसके घरेलू नुस्खे। लहसुन सर्दी, जुकाम और खांसी तीनों के लिए इलाज के लिए अच्छी मानी जाती है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। रोजाना खाने से लहसुन का प्रयोग आप इन रोगों से दूर कर सकते हैं। काली खांसी से छुटकारे के लिए लहसुन की 5-6 कलियां छीलकर बारीक काट लें, उसे पानी में डालकर उबाल लें। रोज ऐसा करने से इसे अब पानी में भाप लें। रोज ऐसा करने से 8 से 10 दिनों में काली खांसी जड़ से खत्म हो जाती है। तुलसी के पत्ते भी खांसी जुकाम से बहुत फायदेमंद होते हैं। काली खांसी से राहत के लिए तुलसी के पत्तों और काली मिर्च को बराबर मात्रा में पीस लें। इस मिश्रण को छोटी छोटी गोलियां बनाकर इसे दिन में 3-4 बार चूसें। बादाम काली खांसी के इलाज में कारगर है। बच्चों की काली खांसी में 3-4 बादाम रात को पानी में भिगाकर रख दें। सुबह बादाम छिलकर उतार लें और इसे लहसुन और थोड़ी सी मिश्री के साथ पीस लें। इस पेस्ट को छोटी छोटी गोलियां बनाकर बच्चों को खिलाएं और खांसी से आराम मिलेगा। तो जैसे कि आज आपने जाना कि काली खांसी के उपाय, आगे और उपायों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब